हे गाइस व्हाट्सअप, स्वागत है आपका इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो सीरीज़ में। दोस्तों, मैं आपको आज रेलवे के व्हील्स के बारे में बताना चाह रहा हूँ कि रेलवे का व्हील्स का क्या मैकेनिज़्म है। ये नॉर्मल व्हील्स तो है नहीं, क्योंकि रेलवे का व्हील्स ही है जो कि एक हमारे पटरी से दूसरे पटरी पे जाने के लिए ट्रेन को मदद करती है ट्रैक चेंज करने के लिए। जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ट्रैक कैसे चेंज करते हैं, तो ट्रैक चेंज करने में हमारे व्हील्स का महत्वपूर्ण योगदान होता है दोस्तों। तो आइए करीब से हम इसको समझते हैं, इस मैकेनिज़्म को। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको अगर पसंद आती है तो अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। और फर्स्ट अगर आपको वीडियो चाहिए तो हमारा वीडियो के नोटिफिकेशन में जाकर के आप हमारा इसका बेल आइकन दबाना ना भूलें और उसमें ऑल सेलेक्ट करिए। तो आइए इसमें समझते हैं दोस्तों कि इसका मैकेनिज़्म क्या है और ये रेल व्हील क्या काम करती है और कैसे काम करती है। मैं करीब से दिखाऊंगा दोस्तों। ये हमारा पटरी है, रेलवे ट्रैक। रेलवे ट्रैक के बाद आप ये देख रहे हो दोस्तों, ए पार्ट जो है हमारा ये नॉर्मल है, ये इसका थिकनेस हुआ, ये पार्ट नॉर्मल है। और चलने से देखो इस पर चमक आई है, घिसते घिसते ये पार्ट है। और ए पार्ट जो आप देख रहे हो, एक पार्ट जिसकी इतनी थिकनेस के साथ इसमें इतना भार होता है दोस्तों। ये एक व्हील्स की बात कर रहा हूँ। इस साइड आप देखोगे तो हमारे राइट साइड में, ये हमारे राइट साइड में ये है। और अगर उस पे उस एक और मैं व्हील्स को दिखाता हूँ, इस साइड के व्हील्स पे देखोगे आप तो ये लेफ्ट साइड है, लेफ्ट साइड है चीज़। तो अगर ट्रैक चेंज करती है, अगर ट्रैक चेंज करती है ट्रेन, तो ये जो उभरा हुआ पार्ट है, ये जो बाहर निकला हुआ पार्ट है, ये जो बाहर निकला हुआ पार्ट है, यही डायरेक्शन देने में मदद करती है। इस एक प्लेटफॉर्म से एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक पे जाने के लिए ये उभरा हुआ ही पार्ट ही हेल्प करता है। अंदर का मैकेनिज़्म, एक व्हील और ये दूसरा, दोनों को एक्सल के थ्रू कनेक्ट किया रहता है। और ये हमारा इसका एक कारखाना बेंगलोर में भी है, रेल व्हील फैक्ट्री यलहंका, आपने जीके में बहुत पढ़ा होगा। और ये पटरी का जो ट्रैक का जो डिस्टेंस होता है दोस्तों, हमेशा समान होता है, इसलिए इसके से एक जो फॉर्मेट है उसी फॉर्मेट में बनाया जाता है। उसके बाद मैं दिखाता हूँ क्या होता है। ये व्हील से कनेक्टेड होता है इससे। उसके बाद इसमें शॉकर लगा होता है। शॉकर भी देख सकते हो, डबल शॉकर है, एक बाहर है और एक उसके अंदर भी शॉकर लगा हुआ है। आप देख सकते हो, अगर देख पा रहे हो तो देखो, अंदर की तरह एक शॉकर, एक बाहर, एक अंदर की तरह, एक बाहर की तरह। तो ये शॉकर भी लगा रहता है ऐसे ऐसे 6, 3 इस तरफ और 3 अंदर की तरफ। आप अगर दिख पा रहा है तो देख सकते हो, 3 अंदर की तरह 6 शॉकर लगा हुआ होता है। और ये एक्सल से कनेक्टेड। और यहाँ आप देख सकते हो दोस्तों, ये ब्रेक, दिस इज़ द ब्रेक सिस्टम। ये ब्रेक सिस्टम है, ये ब्रेक है जो कि आप देख सकते हो। ये ब्रेक इसे रोकने में मदद करती है, एक्सेलरेट करने में मदद करती है। और ये ब्रेक कैसे काम करती है, तो ब्रेक ये काम करती है हमारे पाइप सिस्टम से, वैक्यूम से। ये वैक्यूम है, वैक्यूम सिस्टम से ही हमारी ब्रेक काम करती है। दोस्तों, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस। आज का इन्फॉर्मेशन इतना ही था। व्हील्स कैसे काम करती है और इसका क्या योगदान होता है ट्रैक चेंज करने में, उसके बारे में मैंने आपको समझाया। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहिए। थैंक यू सो मच। थैंक यू दोस्तों।